Dr. Gangle Balrugnale presents Is it normal to sneeze by newborns? स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम बात करने जा रहे हैं एक सामान्य चिंता पर। क्या नवजात शिशुओं में छींकना सामान्य है? नवजात शिशु अक्सर छींकते हैं और ये आमतौर पर चिंता की बात नहीं होती। उनकी नन्ही नाक बस गर्भ के बाहर की दुनिया में एडजस्ट हो रही होती है। यदि आपका बच्चा अक्सर छींकता है लेकिन खुश और स्वस्थ दिखता है तो यह संभवतः उनके शरीर का प्राकृतिक तरीका है। याद रखें, छींकना एक प्राकृतिक प्रतिक्रिया है और नवजात शिशुओं के लिए यह अक्सर उनके विकास और विकास का हिस्सा होता है। देखने के लिए धन्यवाद। नवजात देखभाल पर अधिक सुझाव और सलाह के लिए सब्सक्राइब करना न भूलें।